हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय दुकान इंडियन सोफ़ा हाउस। जो कि हमारे पिछले वीडियो में आपने देखा था कि अमन सोफ़ा का बेस तैयार हो रहा था, वो कंप्लीट हो चुका है। तो इस टाइप से हमने इस पे काम किया है, पिंक कलर का कपड़ा डाला है और बाकी बात भरैया वरैया हो रहा है। ये फुल कम्प्लीटली वीडियो है। तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप लोगों को हमारा वीडियो कैसा लगा। और ऐसा काम करवाने के लिए हमारे दुकान से संपर्क करें, जो हमारा पता है नीमा रंग गैलेक्सी सेंटर के जस्ट सामने में।